लोगों को खोने से मत डरो। डरो इस बात से कि लोगों का दिल रखते रखते तुम खुद को ना खो दो। जिंदगी को इतना भी गंभीरता से लेने की जरूरत नहीं है यारों, क्योंकि यहां से जिंदा बचकर कोई नहीं जाएगा। कभी कभी हम गलत नहीं होते हैं, बस वो शब्द ही नहीं होते हैं जो हमें सही साबित कर सके। बस इतनी सी बात समंदर को खल गई कि कागज की नाव मुझ पर कैसे चल गई। कितना गुस्सा आता है ना उस वक्त जब आपसे कोई झूठ बोले और आपको सच पता हो। घमंड ना करना, जिंदगी में तकदीर बदलती रहती है, शीशा बदलता रहता है।